नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस सिरप के बारे में, इस मेडिसिन के बारे में, जिसका नाम है एम्पोक्सिन ड्राई सिरप। एम्पोक्सिन ड्राई सिरप टोरेंट कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। आज हम इसी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। बहुत सारे लोगों को कान में इन्फेक्शन होना, गले में इन्फेक्शन होना, बॉडी के और किसी पार्ट में इन्फेक्शन हो जाता है, ये सारी समस्याएं रहती हैं। तो अगर आप भी इन सारी समस्याओं से पीड़ित हैं तो हमारी इस वीडियो को अंत तक यानी कि लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आप लोग इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएँ और जान सकें और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सकें। एम्पोक्सिन सिरप आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, किसी भी रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे एम्पोक्सिन ड्राई सिरप के होने वाले फ़ायदों के बारे में, इसके होने वाले बेनिफिट के बारे में। दोस्तों, एम्पोक्सिन बहुत ही फेमस सिरप है। इसका इस्तेमाल कान में इन्फेक्शन, बहुत सारे लोगों के कान में इन्फेक्शन होना, जख्म होना, ये समस्या रहती है, वहाँ पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गले में दर्द, गले में इन्फेक्शन होना, वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत ही जल्द फ़ायदा मिलेगा इस मेडिसिन के इस्तेमाल से। इसके अलावा निमोनिया हो जाता है बहुत सारे बच्चों को, बड़ों को, वहाँ पर भी आप लोग इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका यूज़ कर सकते हैं। कोल्ड कफ़ में भी आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कोल्ड कफ़ के इन्फेक्शन में आपको ये मेडिसिन बहुत ही जल्दी आराम देगी, बहुत ही अधिक फ़ायदा करेगी। बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या रहती है, सारी रात खांसते रहते हैं, तो वहाँ पर भी अगर आप लोग इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं, खासकर बच्चों के लिए, तो आपको बहुत ही अधिक फ़ायदा मिलेगा, बहुत ही अधिक आराम मिलेगा। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी कंपनी के बारे में। तो टोरेंट फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। बात करेंगे दोस्तों इसके प्राइस के बारे में, तो 22 रुपये और 40 पैसे में आपको ये 30 ml का सिरप कहीं से भी मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 1 से 1.5 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। बात करेंगे दोस्तों इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो दोस्तों इसमें एम्पिसिलिन डला हुआ है 125 मिलीग्राम में, साथ में क्लोक्सासिलिन सोडियम के साथ पड़ा हुआ है 125 मिलीग्राम में। दोनों ही बहुत ही शानदार कंपोनेंट है। बॉडी में होने वाले इन्फेक्शन को ये ख़त्म करते हैं और आपको रिलीफ दिलाते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है, किस तरीके से आपको इसका इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक ड्राई सिरप है। इसमें आपको या तो डिस्टिल वाटर मिलाना है या फिर सादे पानी को गर्म करके ठंडा करना है, फिर इसमें मिलाना है। उसके बाद आप इसमें अच्छे से पानी को मिक्स करके उसके बाद इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे यूज़ करने का क्या तरीका है। दोस्तों यूज़ करने का तरीका बड़ों के हिसाब से अलग यूज़ करने का तरीका चलेगा और बच्चों के एज के हिसाब से आप उनको अलग डोज दे सकते हैं। आप अपने डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं, डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन ले सकते हैं। डॉक्टर आपको बताएंगे कि आपको दिन में कितनी बार इस मेडिसिन का यूज़ करना है। उनकी प्रेस्क्रिप्शन के बिना इसका इस्तेमाल ना करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये मेडिसिन किसी और के भी काम आ सके, कोई और भी इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सके। दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साइड में जो बेल आइकन घंटे का निशान है उस पर ज़रूर क्लिक कर लें, ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन